नस्ली बरादरी की वजारत और नेशनल इमरजेंसी मैनेजमेंट एजेंसी ने वीडियोज की सीरीज को बनाने के लिए मिलकर काम किया है ताकि हमारी बरादरियों को मालूम हो के मुख्तलिफ आफात और हंगामी हालात की तैयारी करने के लिए क्या करना है और जब इनसे वास्ता पड़े तो इनसे कैसे निबटना है हंगामी हालात किसी भी वक्त कहीं भी पेश आ सकते हैं इनमें जल्जले सैलाब तूफान सुनामी आग और आतिश फशानी सरगर्मी शामिल है जब कोई हंगामी सूरत हाल पैदा होती है तो सिविल डिफेंस या इमरजेंसी सर्विसेज उन लोगों की मदद करने में मसरूफ होंगी जिन्हें उनकी सबसे ज्यादा जरूरत है लिहाजा ये जरूरी है कि आपके पास अपनी और अपने खानदान की देखभाल करने का मंसूबा हो इस वीडियो में बताया गया है कि आपको हंगामी सूरत हाल में किन चीजों की जरूरत पेश आएगी हंगामी सूरत हाल के दौरान हो सकता है कि आप कई दिनों तक घर में फंस जाए और आपको बिजली पानी या खुराक तक रसाई ना हो या हो सकता है कि आप घर ही ना जा सके तो यकीनी बनाए कि आपके पास उन जगहों पर सब सामान मौजूद है जहां आप बहुत ज्यादा वक्त गुजारते हैं जैसे काम की जगह या स्कूल आपके पास खाने पीने की ऐसी चीजें मौजूद होनी चाहिए जिन्हें आपको पकाने की जरूरत ना हो पहले फ्रिज और फ्रीजर में रखी चीजों को खाने की मनसूबा बंदी करें क्योंकि उन्हें खाने का महफूज तरीन वक्त ये है और अगर मुमकिन हो तो अपने पड़ोसियों के साथ अपनी अशियाए शेयर करें हो सकता है कि आप आफत से निपटने के लिए मिलकर काम कर सकें अगर आपकी खास गई हैं तो इस बात की यकीनी बनाए कि आपके पास घर में तीन दिन तक का खाना मौजूद है अगर आपको इनखला करने की जरूरत पेश आई तो हो सकता है कि हंगामी पना गाहों में वह खाना मौजूद ना हो जिसकी आपको जरूरत है लिहाजा अपना खाना अपने साथ ले जाने के लिए तैयार रहें आपको हर शख्स के लिए कम से कम 9 लीटर पानी की जरूरत होगी जो तीन दिन या इससे ज्यादा अरसे के लिए काफी होगा ये पीने और बुनियादी हिफजान सेहत के लिए काफी होगा आपको इजाफी बैटरियों के साथ एक टॉर्च और शमसी तो या बैटरी से चलने वाले रेडियो इजाफी अद्वियात इब्तदाई तबी इमदाद की किट गर्म कपड़ों और अपने पालतू जानवरों के लिए खुराक की भी जरूरत होगी यकीनी बनाए की आपके पास काम के दस्ताने ठीक तरह फिट होने वाला एक पीटू या N95 मास्क और बैतुल खला में हंगामी इस्तेमाल के लिए टॉयलेट पेपर और प्लास्टिक की बड़ी भी आपको सब चीजें एक ही जगह पर रखने की जरूरत नहीं है लिहाजा यकीनी बनाए कि इन्हें तलाश करना और इन तक पहुंचना आसान हो इन जरूरी अशिया के साथ उन जगहों पर अपने पास एक ग्रैब बैग रखना भी यकीनी बनाए जहाँ आप अक्सर वक्त गुजारते हैं जैसे घर आपकी कार या काम ग्रैब बैग एक ऐसा छोटा बैग होता है जिसमें जरूरी सामान होता है इस ग्रैब बैग में आपके पास चलने के लिए जूते गर्म कपड़े एक रेनकोट एक टोपी पानी और स्नैक फूड होना चाहिए बच्चों और पालतू जानवरों के ग्रैब बैग भी याद रखें। आपके ग्रैब बैग में हैंड सैनिटाइजर एक पोर्टेबल फोन चार्जर नकदी अहम दस्तावेज की कापियाँ और फोटो आई की कापियाँ होनी चाहिए और आखिरी बात आपके ग्रैब बैग में आपकी जरूरत की अद्वियात और इब्तदाई तबी इमदाद की एक किट एक मास्क या चेहरे को ढांपने के लिए कोई चीज और एक टार्च और रेडियो हम राह इज़ा बैटरियाँ होनी चाहिए अगर आपको इंतहाई हालात में गाड़ी चलाने की जरूरत हो तो आपको गाड़ी में ब्रश और बेलचा टायर चेन विंडशील्ड स्क्रैपर और गर्म कपड़े रखने चाहिए हंगामी हालात की तैयारी और उनसे निपटने के बारे में मजीद मालूम के लिए डब्ल्यू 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 डॉट गेट रेडी डॉट पर जाएं। याद रखें अगर आपको हंगामी सूरत हाल में सरकारी खिदमित से रता करने की जरूरत हो और जुबान के सिलसिले में मदद की जरूरत हो तो आप एक मुतरजम की दरख्वास्त कर सकते हैं